मीठे लाल काले फलों से लद जाता था मेरा शहतूत। रंग बिरंगे पक्षी आते, फुदक फुदक डाली पर गाते, और मैं थोड़ी दूर पे बैठा खिड़की से देखा करता था। जाने कहाँ कहाँ से चिड़ियाँ आती, रंग बिरंगे पर फैलाती, कभी पंख फैला उड़ जाती, कभी पंख समेट कर अपने थी वो अपने साथी संग इतराती, और कभी संगी का साथ पा इठला इठला कर गीत थी गाती। और मैं अपनी खिड़की पर बैठा एकटक उनको देखा करता था। मौसम आता मौसम जाता, तेज हवाओं में भी शहतूत था, रहता अपनी मुस्कान बिखेरता। केवल पतझड़ की ऋतु जब आती, तब वो हो जाता कुछ उदास था, पर फिर से हो जाता वो खुशहाल। फिर जब चिड़ियाँ आती, पक्षी आते, और उड़ उड़ कर जब वो सब थे गीत सुनाते, और मैं अपनी खिड़की से ही बैठा सुना करता था वो गीत जाने अनजाने। समझ भले ही नहीं पाया हूँ क्या कहती थी चिड़िया अपनी भाषा में, पर इतना जरूर समझ आया कि वो कहती थीं कि वो सब फिर आएंगी खाने तुम्हारे मीठे मधुर शहतूत। मेरे बचपन के दिनों के उम्मीद, आज जब मैं खिड़की पर बैठा हूँ तो तुम्हारी याद फिर आ रही है। वो तुम्हारी डालियों पर फुदकती बुलबुलों की चहचहाहट और गौरैया का चीं चीं करना, वो कोयल का तभी दिख जाना, और नीलकंठ का भी आ जाना। अचानक तेरी डाली से फुदक पीली हरी चिड़िया का पानी पीने आना। याद आ जाते हैं न जाने क्यों वो पल, जब तुम पवन के झोंकों के साथ अपने पत्तों के फड़फड़ाहट वाले गीत सुनाते थे, और कभी तुम अपनी खुशी का वो अनुपम नृत्य भी दिखाते थे, जिसे देख तुम्हारी डाल पर बैठी अनेकों चिड़ियाँ और पक्षी चहचहा कर करने लगती थीं तुम्हारा अभिवादन। और मैं अवाक खड़ा देखता रह जाता था प्रकृति का ये अनुपम दृश्य, जो याद दिला जाता है मुझको फिर से मेरा नाता, जो बहुत पुराना है। जब मैं बचपन में भी तुम्हारी डाली पर छिप कर खेला करता था किल किल कांटा, और मेरे बाल मित्र पक्षी से वहाँ आकर ढूंढ लेते थे बचपन का वो मधुर खजाना। पर ये दुख मुझको सदा रहेगा, ओ मेरे प्यारे सहतूत। बचा नहीं पाया मैं तुमको उन आघातों से जिनसे तुम एक दिन हो गए विलुप्त अचानक सदा के लिए। पर शायद मेरी ये कविता तुमको मेरे बचपन के दोस्त शहतूत सदा के लिए अमर बना देगी, क्योंकि अब तुम रहोगे सदा लोगों के दिलों में और नन्हे मुन्नों के हृदय में, जिन्हें अब कहाँ मिल पाते हैं देखने को और सुनने को। कोयल के गीत, बुलबुल और गौरैया का चहकता संगीत, और कहाँ दिखते हैं अब नीलकंठ अपना नीला सुंदर पंख फैलाए अपने जन्म की कथा सुनाने को। मेरे प्यारे शहतूत।